आज जानेंगे ग्रीन फूड की बारे में। क्या आप जानते हो ये सिंपल सी ग्रास आपके बजी को हेल्दी बना सकती है। नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुसन ग्रास के फायदे जो बजी बर्ड के लिए बहुत ही नेचुरल और हेल्दी है। कुसन ग्रास पेट को ठंडा रखती है, डाइजेशन स्ट्रॉन्ग करती है, नेचुरल विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं। समर सीजन में हीट कम करती है, बजी को एक्टिव और फ्रेश रखती है। ग्रास हमेशा फ्रेश और क्लीन दें। केमिकल वाली ग्रास बिल्कुल ना दें। हफ्ते में 2-3 बार थोड़ी क्वांटिटी बेस्ट होती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे ही बजी टिप्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।